अभी मैं जा रहा हूँ एक पॉलीकैब का फ़ैन चेक करने के लिए, उसका कंप्लेन आया है। अभी आप लोगों को दिखाता हूँ क्या दिक्कत है, क्या कंप्लेन है उसका। यही वाला फ़ैन है, कस्टमर बोल रहा है कि चलने के बाद जो जब स्पीड पकड़ता है तो अंदर से बहुत ज़्यादा आवाज़ आता है मोटर के अंदर से। तो मैं अभी इसको चालू करके फुल स्पीड करके चेक कर लेता हूँ। का मोटर का अंदर से ही आवाज़ आ रहा है। अभी ये फ़ैन का जो दिक्कत था नॉइज़ का था, तो इसका शाफ्ट जो है वह पंचिंग होता नहीं है। अभी तो मोटर अवेलेबल है नहीं, अभी ऑर्डर करके मंगाना पड़ेगा ऑफिस में। जब ये आएगा तभी इसको लगा के दूंगा कस्टमर को।